एक छोटे से गांव में तोता और तोती रहते थे। तोता नर्सरी में था और रोज शराब पीकर घर आता। वहीं तोती एकदम मेहनती थी। वह पूरे दिन खेतों में काम करती और घर की सारी जिम्मेदारियां संभालती। तोता घर आते ही ऊंची आवाज में चिल्लाता और झूलता। कभी कभी वह इतना नशे में होता कि टेबल या फर्श पर गिर जाता। तोती उसे चुपचाप देखती और धीरे धीरे संभालती। गांव के लोग भी तोते की हरकतों को देखकर हंसते और चुपचाप काम में लग जाते। तोता थोड़ी देर शांत होता, फिर धीरे धीरे चारों ओर देखता और फिर अपनी रोज की आदतों में लौट जाता।